हेलो स्टूडेंट्स समस्त की स्वागत। बर्तमान आपण मैंने देखिपे ओडिशा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन को ऑफिशियल वेबसाइट रे गोटे नोटिस आसी आपणकर जूनियर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट एग्जाम को लेकिन जो मैंने जूनियर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट रो कंप्यूटर टेस्ट एग्जाम दे सारी ऑनलाइन जोटा होता आपणकर रिटन टेस्ट तार स्किल टेस्ट को लेकिन एवं लैंग्वेज जो टाइपिंग टेस्टा तारी गोटे नोटिस रही आपने देखिपे नोटिस रही नोटिस रिगार्डिंग rescheduling of typing test and computer skill test for the recruitment to the post of junior executive assistant जोटा कि आपण माने ऑलरेडी तार आंसर की आसीथिला किंतु तार रिजल्ट आसीनी आपण माने देखि परथिबे से जो टाइपिंग टेस्टा आपणकर एवं कंप्यूटर टेस्ट पिला माने सेमाने डेट देइथिले शेड्यूल करिथिले 4 जनवरी एवं 5 जनवरी ओके एटा थिला आपणकर डेट शेड्यूल होइतिला 4 जनवरी एवं 5 जनवरी किंतु वर्तमान सेटा को रिशेड्यूल करिकी सेकेंड फोर्टनाइट ऑफ जनवरी ता माने 2 सप्ताह परे आपणकर जनवरी रो सेकेंड वीक पाखापाखि आपणकर एक्जाक्ट डेट से माने इंटीमेट करिवे बोली कहिसंती तेणु एटा घुंची जाइछि। वर्तमान आपणकर जो माने भल स्कोर रखिचंती जूनियर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट रे निजु को भाबुचंती ताले टाइपिंग श्योर प्रैक्टिस करंतु एवं ऑफिशियल वेबसाइट को मध्य टच रहउथिबे सबले अपडेट पाया पे। वीडियोटी जदि भल लगी थाए निश्चित शेयर करंतु जो माने जूनियर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट एग्जाम पई प्रिपेयर होइतिले एग्जाम देइतिले तांको पई या गुरुत्वपूर्ण रहिबो। थैंक यू पिला माने, गॉड ब्लेस यू।